जिस कदर से इन चंद सालों से लोगों पर जुल्म हो रहा है, बहुत बुरा हो रहा है, और अगर जिस देश में स्टूडेंट ही महफूज ना हो तो मुस्तकबिल में क्या हो सकता है। इस तरह यहाँ पर जामिया मिलिया में जो अटैक हुआ और कल जेएनयू में अटैक हुआ है, बहुत बुरा हुआ है। पुलिस के मौजूदगी में स्टूडेंट पर मारा गया, पीटा गया और प्रोफेसर को भी मारा गया। आप एक किलोमीटर तक बंद कर सकते हैं तो आप पुलिस जामिया में घुसने कैसे दिए, ये क्या हो सकता है। और जो पीसफुल रैली निकाल रहे हैं उनको मारा जाता है, पीटा जाता है, और जो गुंडागर्दी करते हैं उनको क्यों नहीं मारा जाता। शेम है, ये बहुत बड़ी शेम है। और ये सब जो लोग हैं आरएसएस के गुंडे हैं और बीजेपी की दलाली है, इनको सबसे पहले जानना चाहिए क्यों जो पीसफुल रैली करते हैं उनको गोली से मारते हैं, लाठीचार्ज करते हैं, क्या ये गुंडागर्दी करते हैं उनको क्यों नहीं रोकते। हमारा यही मांग है और सब इसीलिए जमा हुए हैं कि हमको हमको अन्याय चाहिए, हमको इंसाफ चाहिए। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। सबसे पहले आज यहाँ पर जमा होने का मकसद ये है कि हिंदुस्तान की यूनिवर्सिटी भी सियासत से महफूज नहीं है, यानी कि सियासत का आंकड़ा बना हुआ है। IIM हैदराबाद, JNU, JMI और कई स्कूल यूनिवर्सिटीज़ निशाने पर हैं। जो टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन यहाँ पर है उनके लिए मतलब अटैक कर रहे हैं, जैसे ABBRSS या ABBRSS या जो ऑर्गेनाइजेशन है यहाँ पर जो है बच्चों पर अटैक कर रहे हैं। आज हमारा मांग यही है कि सदर हिंद से, प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया से, कि इन चीज़ों को पुलिस सिक्योरिटी या कुछ भी डालकर महफूज रखा जाए और सिक्योर किया जाए कि बच्चे अगर पढ़ रहे हैं यूनिवर्सिटी में, कॉलेज में महफूज है। क्योंकि जो चीज़ हो रही है चंद दिनों से, मतलब हालात के पेश नज़र NRC या CAA उसको अगर बाजू रखेंगे, जिसको ज़रूरत है, जिन हालात से साइलेंट प्रोटेस्ट कर रहे हैं वो लोग अपने तरीके पे कर रहे हैं, क्योंकि ये डेमोक्रेसी का हक है, ये हक कोई छीन नहीं सकता। अलबत्ता हम प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया से ये गुजारिश करते हैं कि इदारे, तालीमी इदारे, एजुकेशनल इंस्टीट्यूट, इन सब चीज़ों से दूर रखा जाए, या यहाँ पर जो चीज़ जो गलत काम हो रहा है उसको सख्त से सख्त मजम्मत कर रहे हैं हम लोग, और जो है उनको सख्त से सख्त सजा दी जाए। आज हमारी तरफ से यही डिमांड है, बस जज़ाकल्लाहु खैर। इवत्तु नावेल्लरू नम्म AC और हत्तिर ओंदु नावु नम्म ओंदु करपत्र ओंदु नीडता इद्देवे। ಇದಕ್ಕೋಸ್ಕರ ನಾವೆಲ್ಲರೂ, ಎಲ್ಲ ವಿದ್ಯಾರ್ಥಿ ಸಂಘದವರು, ಎಲ್ಲ ವಿದ್ಯಾರ್ಥಿಗಳು, ಇದರಲ್ಲಿ ಯಾವುದೇ ಜಾತಿ ಭೇದ ಭಾವನೆ ಇಲ್ಲದೆ ನಾವೆಲ್ಲ ಸೇರಿಕೊಂಡು ನಿನ್ನೆ ರಾತ್ರಿ ನಡೆದಿರುವ JNU ಮೇಲಿನ ಒಂದು ದಬ್ಬಾಳಿಕೆ ತನದ ಒಂದು ನೀತಿಯನ್ನು, ಯಾವ ರೀತಿಯಲ್ಲಿ ಸರ್ಕಾರ ನಮ್ಮ ಮೇಲೆ ದೌರ್ಜನ್ಯ ನಡೆಸ್ತಾ ಇದ್ದಾರೆ, ಯಾವ ರೀತಿಯಲ್ಲಿ ಹೊರಗಿನ ಗುಂಡಾಗಳಿಂದ JNU ಒಳಗಡೆ ಕ್ಯಾಂಪಸ್ನಲ್ಲಿ ಬಂದುಕೊಂಡು ಯಾವ ರೀತಿಯ ಒಂದು ದಬ್ಬಾಳಿಕೆ ನಡೆದಿದೆ, ಅದರ ಸಲುವಾಗಿ ನಾವೆಲ್ಲರೂ ಇವತ್ತು ಅವರ ಒಟ್ಟಿಗೆ ನಾವು ಎಲ್ಲರೂ ನಿಂತ್ಕೊಂಡಿದ್ದೇವೆ. ಅದನ್ನು ನಾವು ಒಂದು ನಮ್ಮ ದೇಶದ ಸಂವಿಧಾನದ ನಮ್ಮ ಹಕ್ಕು, ಎಲ್ಲ ವಿದ್ಯಾರ್ಥಿಗಳು ಯಾವ ರೀತಿಯಲ್ಲಿ ಒಂದು ಪ್ರೀತಿಯಿಂದ ಎಲ್ಲರಿಗೆ ಅರ್ಥ ಆಗುವ ರೀತಿಯಲ್ಲಿ ತಮ್ಮ ಒಂದು ಎಜುಕೇಷನ್ ಅಲ್ಲಿ ಮಾಡ್ತಾ ಇದ್ರು. ಕೆಲವೊಂದು ದಿನಗಳಿಂದ JNU ವಿಷಯ ಒಂದು ಬೇರೆನೇ ಇದ್ದಿತ್ತು, ಅಲ್ಲಿ ಅವರು ಹಾಸ್ಟೆಲ್ ಎಲ್ಲ ಇದರ ಮೇಲೆ ಅದರ ಒಂದು ಫೀಸ್ ಅನ್ನು ತುಂಬಾ ಹೈಕ್ ಮಾಡಿದ್ದಾರೆ. ಅದರ ವಿರುದ್ಧ ಅವರು ಕೆಲವೊಂದು ದಿವಸಗಳಿಂದ ಇದು ತಮ್ಮ ಒಂದು ಎಜುಕೇಷನ್ ಅನ್ನು ಅಲ್ಲಿ ಮಾಡ್ತಾ ಇದ್ರು. ಅದರ ಒಟ್ಟಿಗೆ ಈವಾಗ ನಮ್ಮ ಸರ್ಕಾರ ಮಾಡಿರುವ NRC ಆಗಲಿ, CAB ಆಗಲಿ, CAA ಆಗಲಿ, ಅಥವಾ NPR ಆಗಲಿ, ಇದೆಲ್ಲ ರೀತಿಯ ಒಂದು ವಾತಾವರಣ ನಮ್ಮ ಮೇಲೆ ಸೃಷ್ಟಿಸ್ತಾ ಇದ್ದಾರೆ. ಇದು ಕೇವಲ ಮುಸ್ಲಿಮರಿಗೆ ಸಂಬಂಧಪಟ್ಟ ವಿಷಯ ಅಲ್ಲ, ಇದು ಎಲ್ಲರಿಗೆ ಸಂಬಂಧಪಟ್ಟ ವಿಷಯ. ನಮ್ಮ ಸಂವಿಧಾನ ಮೇಲೆ ನಡೀತಾ ಇರುವ ಒಂದು ನಮೂನೆ ದಂಬಾಡಿಕೆಯಾಗಿದೆ ಇದು.
ನಮ್ಮ ಕಾನ್ಸ್ಟಿಟ್ಯೂಷನ್ ರೈಟ್ ಆಗಿದೆ. ನಾವೆಲ್ಲರೂ ಯಾವುದೇ ಒಂದು ರೀತಿಯಲ್ಲಿ ನಾವು ಪ್ರೀತಿಯಿಂದ ಪೀಸ್ಫುಲ್ ಇಂದ ನಾವು ಪ್ರೊಟೆಸ್ಟ್ ಮಾಡ್ತಾ ಇದ್ದೇವೆ. ಇವತ್ತು ನಾವೆಲ್ಲರೂ ಇಲ್ಲಿ ಸೇರಿದ್ದೇವೆ. ನಮ್ಮ ಒಂದು ಇದು ಪತ್ರವನ್ನು ನಾವು ರಾಷ್ಟ್ರಪತಿಯವರಿಗೆ ಸಲ್ಲಿಸಬೇಕು. ನಾವೆಲ್ಲರ ಇದರ ವಿರುದ್ಧವಾಗಿ ನಾವು ಹೋರಾಡ್ತಾ ಇದ್ದೇವೆ. ಯಾವ ಒಂದು ಶಾಂತಿಯುತವಾದ ರೀತಿಯಿಂದ ನಾವು ಹೋರಾಡ್ತಾ ಇದ್ದೇವೆ. ನಮ್ಮ ಎಲ್ಲ ಯೂನಿವರ್ಸಿಟಿಗಳಾಗಲಿ, ಅದು ದೆಹಲಿ ಯೂನಿವರ್ಸಿಟಿ ಆಗಲಿ ಅಥವಾ ಜಾಮಿಯಾ ಇಸ್ಲಾಮಿಯ ಆಗಲಿ ಅಥವಾ ನಮ್ಮ ಜೆ ಎನ್ ಯು ಆಗಲಿ ಅಥವಾ ನಮ್ಮ ದೇಶದ ಕೆಲವೊಂದು 22-25 ಯೂನಿವರ್ಸಿಟಿಯವರು, ಇದರ ಹಿಂದೆ ವಿದ್ಯಾರ್ಥಿಗಳು ತಮ್ಮ ಒಂದು ಸಣ್ಣ ಪ್ರಮಾಣದಲ್ಲಿ ಸರ್ಕಾರಕ್ಕೆ ಅರ್ಥ ಆಗುವ ರೀತಿಯಲ್ಲಿ ಇದು ಮಾಡ್ತಾ ಇದ್ದಾರೆ. ಆದರೆ ನಿನ್ನೆ ನಡೆದಿರುವ ದಬ್ಬಾಳಿಕೆ ತುಂಬ ಒಂದು ರೀತಿಯ ಮನಸ್ಸಿಗೆ ನೋವುಂಟು ಮಾಡಿರುವ ಅಥವಾ ಬೇರೆ ಒಂದು ರೀತಿಯಲ್ಲಿ ಒಂದು ಇದು ನಡೀತಾ ಇದೆ, ಷಡ್ಯಂತ್ರ ನಡೀತಾ ಇದೆ ಎಲ್ಲರ ವಿರುದ್ಧ. ಅದಕ್ಕೆ ನಾವು ಖಂಡಿಸ್ತೇವೆ. ನಾವು ತುಂಬ ಒಂದು ಇದರಿಂದ ನಾವು ಖಂಡಿಸ್ತಾ ಇದ್ದೇವೆ. ಸರ್ಕಾರವು ಇದೆಲ್ಲವನ್ನು ನೋಡಿಕೊಂಡು ಆದಷ್ಟು ಬೇಗ ಎಲ್ಲ ರೀತಿಯಲ್ಲಿ ಯಾವುದೇ ಒಂದು ಇದು ಮಾಡಿಕೊಂಡು ಅದನ್ನು ನಮ್ಮ ಜಾರಿಗೆ ತರದಿದ್ದ ಹಾಗೆ ಮಾಡಿಕೊಂಡು ಎಲ್ಲಾ ಜನರಿಗೆ ಶಾಂತಿಯುತವಾಗಿ ಬಾಡುವ ಹಾಗೆ ರಸ್ತೆ ದಾರಿಯನ್ನು ಮಾಡಿಕೊಂಡು ಕೊಡಬೇಕಾಗಿ ನಾನು ಈ ಮೂಲಕ ಕೇಳಿಕೊಳ್ತಿದ್ದೇನೆ. ಹಮಾರೇ ಮಾನ್ಯ ಪ್ರಧಾನ ಮಂತ್ರಿ ಜೀ ನೇ ಕುಚ್ ಸಾಲೋ ಪೆಹಲೇ ಏಕ ಸ್ಟೇಟ್ಮೆಂಟ್ ದಿಯಾ ಥಾ ಕಿ ನಯಾ ಹಿಂದೂಸ್ತಾನ್ ಹೈ ಘರ್ ಮೇ ಘುಸ್ ಕರ್ ಮಾರೇಂಗೆ. ಹಮನೆ ಉಸ್ ಸ್ಟೇಟ್ಮೆಂಟ್ ಕಾ ಇಸ್ತಕ್ಬಾಲ್ ಕಿಯಾ. ಹಮನೆ ಸೋಚಾ ಕಿ ಇನ್ಸ್ಟಿಟ್ಯೂಷನ್ ಮೇ ಘುಸ್ ಕರ್ ಮಾರ್ ರಹೇ ಹೈ. ہم اس کی مخالفت میں آج جمع ہوئے ہیں. عزیز دوستو, آپ تمام لوگ حالات سے بہت بھی واقف ہیں اور اسی کے ساتھ اس تعیت اور خاص کر کے جن عناصر کو پکڑے ہوئے ہیں ہم تمام لوگ جانتے ہیں. اس سلسلے میں ہم کو یہ کوشش کرنا ہے کہ یہ جو رائٹ ٹو پروٹیسٹ ہے, رائٹ ٹو ایکٹ ہے, ये कभी हमसे छीनना नहीं चाहिए. ये हमारी डेमोक्रेसी है. डेमोक्रेसी में हमको जो हक है कि हम किसी के खिलाफ, हुकूमत हो, अपोजिशन हो, किसी के खिलाफ या किसी की क्रिटिक्स को जो करने का हक है, उस हक को अगर हमसे छीना जाए तो फिर कोई तामीरी चीज़ नहीं हो सकती. अगर मैं समझूं कि मैं जो सोचता हूँ, जो आप लोगों के लिए, पूरी मईशत के लिए, इकॉनमी के लिए, पूरे नेशन के लिए, एजुकेशन सिस्टम के लिए, मैं अकेला ही समझूं कि मेरे दिमाग के अंदर जो प्लान है, पॉलिसीज है, फ्रेमवर्क है, वही सबके लिए अप्लाई कर दूं. और बहुत सारे जितने भी लोग हैं, जो सदस्य, जो पार्टिसिपेंट हैं, उनके व्यूज न मिले, उनके रिव्यूज न मिले, फीडबैक न मिले, तो ये नहीं हो सकता. तो आज के का जो हिंदुस्तान जिस तेजी से गुजर रहा है, आप तमाम को मालूम है कि डीमोनिटाइजेशन से लेकर CRR CAA तक जितने भी एक्ट चेंज किए गए हैं, जितने भी तरमीमात की गई हैं, वो तमाम चीज़ें हमारे सामने मौजूद है. एक पूरी साजिश के रहते हैं, बड़ी ही मक्कारी के साथ, चालाकी के साथ चीज़ों को लाया जा रहा है और हमको पेश किया जा रहा है. आज हम स्टूडेंट हैं, बहुत सारे इंजीनियरिंग के स्टूडेंट हैं, BCom के स्टूडेंट हैं. आज अगर हमारे कैंपसेस क्लीन नहीं रहेंगे, सेफ नहीं रहेंगे, जिस तरीके से JNU नेशनल कैपिटल होने के बावजूद JNU का एक ज़बरदस्त मकाम है इंटरनेशनल लेवल पर, उसका रिसर्च सातवां नंबर आता है, और राजधानी के में होने के बावजूद हमारी तरह के स्टूडेंट्स ने वहाँ पर प्रोटेस्ट किया. प्रोटेस्ट किस सिलसिले में किया? CA के सिलसिले में किया, NRC के सिलसिले में किया. Strict legal action towards goons attacking JNU student and faculty. As you are aware, the recent goons attack at JNU University shows a reign of brutality, failure of university and police administration to keep campuses free from atrocities. Similar events have been reported in JMI and AMU earlier. Student, teacher, institute and are under siege must be stopped and voices should be heard for new India and idea of India. Only fascists can feel threatened by the voice of a student. The protest is the right of every Indian, and in this respect, law and order has to be maintained. We demand to immediately arrest goons and unmask respective police station, and JNU management should be made accountable and immediate judicial inquiry to be ordered. Thank you. Thanking you.
जो कल जेएनयू के जेएनयू में गूंस ने अटैक किया था, उस सिलसिले में बरवक्त कार्रवाई करते हुए यहाँ पर मेमोरेंडम दिया गया। इस तरीके की कार्रवाइयाँ जब भी होती हैं, स्टूडेंट इस्लामिक ऑर्गेनाइजेशन उसका बरवक्त नोटिस लेती है। और बेंगलोर में भी हमारे जो जोनल टीम की तरफ से कल रात ही एहतजाज दर्ज किया गया था। नौजवानों का तो रेमतियाज होना चाहिए कि वो तुरंत ऐसी चीज़ों को नोटिस में लाएँ और अपना एहतजाज जल्द अज़ जल्द दर्ज करें। यही हमारी अपील है कि ये पूरे वाक़यात, जितने भी वाक़यात हो रहे हैं यूपी में और जेएनयू वगैरह में, इन वाक़यात की इंडिपेंडेंट जुडिशियल इंक्वायरी होनी चाहिए। और जो भी ज़िम्मेदार हैं, और एडमिनिस्ट्रेशन हो, कानून के रखवाले हों, उन तमाम को आड़े हाथ लिया जाए।